दीदी सब अच्छे। नमस्ते दीपक जी, नमस्ते। हाँ जी, आपका नाम दीपक है। तो जानवी कॉल और नहीं कर रही हो आप? किसको? जानवी को रोका नहीं हुआ। राजगढ़, हेलो जी जानवी सिंह, आप कहाँ से हो? जानवी जी बिहार से हैं, समझा बच्चों? भाई कौन इतना याद कर रहा? ओ इन तरीके। मेरा फोन आज खाना खाएगा क्या? गलती आप ही में न है। चिकना है मेरा फोन हाथों से अब हूँ राज। MP से हूँ। तो हमें ना क्या हुआ दी? अरे पता नहीं, हिचकी आने लगा और खांसी। इसलिए जानवी जी इंस्टाग्राम चलाती हो? सीता देव बी शर्मा, लाइक डन। थैंक यू सीता देव, वेलकम है। आप कहाँ से हैं? दिल्ली से। ओह माय गॉड। नहीं, जानवी इंस्टाग्राम नहीं चलाती है। जानवी आप क्या क्या उससे करती है उसे? लाइक कर दीजिए प्लीज लाइव को। मेंबरशिप को भी आप लोग, सुपर चैट को भी ज्वाइन कर लीजिए। तरीका हुचकी का। सचिन जी आ गए। भाभी जी बहुत कर रहे हैं हिचका। आई माई क्या करे पता नहीं। परशुराम, राधे राधे भाभी, राधे राधे। सचिन जी फिर नहीं, फेसबुक भी यूज नहीं करती है और नहीं इंस्टाग्राम यूज करती है। जानवी कुछ नहीं चलाती है, सिर्फ यूट्यूब। और बताइए सचिन जी क्या हाल चाल है? खाना पीना कुछ नहीं चला, ऐसे ही क्यूट रही हैं। अच्छा, डांस करती है? हाँ जी डांस करते हैं। चुलबुल पांडे नमस्कार। चुलबुल पांडे नमस्कार। वेरी वेरी नमस्ते। चुंडू पांडे खा रहे हैं। कुछ ले लो मुंह में। हाँ मुँह से ही खा रहे हैं। चुलबुल पांडे खा रहे हैं।
इतना कौन याद कर रहा है भाई। पानी पी पे पेट भरे में हिचकी नहीं जा रहा। थोड़ा थोड़ा पियो, किसने बोला एक बार नहीं, सब पी लो। हमें पानी जहर लग रही है ना। सुपर चैट यूज कर दे। हाँ सुपर चैट करती हूँ मैं। क्या कर रही हो? मुंह में हिचकी ले रही हूँ। क्या खा रहे हो पांडे जी? पांडे जी खा रहे हैं लौकी आलू के सब्जी और चावल। चुलबुल पांडे खाना खा रहे हैं। और बताओ जानवी, इसी फोन नहीं कर रही हो? फिर तो पेट भर ही जाएगा। कहिए पानी पी पी कर पेट भर जाएगा मेरा। खाना खा चुके हो? हाँ हाँ? हाँ। भाभी जी नमस्कार जी, मैं बहुत लेट हो गया हूँ। मैं अभी में काम करके करते थे तो कुछ मशीन में खराब हो गया था। अच्छा इसे लेट हो, कोई बात नहीं। क्या आपने सूजी का चीला नहीं दिया? मैंने बना के अपलोड कर दिया हूँ, जाकर देख लीजिए। सूजी के चिल्ला। ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम कुंडिका मंगलम तनु हरि चुलबुल को भी दे दीजिए। चुलबुल को भी दे दिए हैं। ब्यूटीफुल लग रही है लोग। विनय यादव, हेलो विनय जी, लाइक तो कर दीजिए आप। कैसा हिचकी से हम परेशान हैं। ओ दीदी क्या करें, हिचकी इतनी आ रही है ना, पता नहीं क्यों। लाइक तो कर दे। ड्रिंक वाटर मैंने पी लिया, मैंने पानी बहुत पी लिया, फिर भी हिचकी आ रही है। पूजा सिंह आपकी शादी हो गई क्या? ना भाई शादी नहीं हुई है मेरी, बर्बादी हुई है। आज घराट सिंह जी समझे, भाई याद कर रहे हैं। पता नहीं कौन याद कर रहा है, मुझे ना पता। भाई याद क्या करेंगे, भाई को तो आना ही है यहीं पे। तो सुपर चैट को भी ज्वाइन कर लिए मेंबर भी। भाई को तो यहीं पे आना है।